الرحيم الطائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين صدق الله العظيم سورة توبة کی آیت نمبر 112 کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی گزشتہ اتوار کو یہی آیت پڑھی گئی تھی اور چند لفظوں کی تشریح ہوئی تھی جو باقی ہیں ان کی آج تشریح ہو جاتی ہے لیکن شروع سے ہی ترجمہ کرتا ہوں میں اللہ تبارک و تعالی ان مومنین جن کی جان اور مال اس نے جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے ان کی صفات اور گڈ کوالٹیز بیان کر رہا ہے فلسفہ کا ایک مسئلہ ہے کہ اذا ثبت الشیء ثبت بلوازمہ جب کوئی شے چیز ثابت ہوتی ہے موجود ہوتی ہے تو اپنے لوازمات کے ساتھ اس کو یوں سمجھیے جیسے کہا جائے کہ یہ ڈاکٹر صاحب ہیں ایک چیز موجود ہے ہمارے سامنے ڈاکٹر صاحب لیکن ایک دوا کا بھی نام انہیں پتہ نہیں تو یہ ڈاکٹر صاحب اپنے صفات اور خصوصیات اور لوازمات کے ساتھ موجود نہیں ہیں اور ڈاکٹر ہی کیا جس کو دوا کا نام نہ معلوم ہو یہ حافظ قرآن ہیں الحمدللہ لیکن ایک بھی سورت یاد نہیں ہے تو حافظ ہوئے یہ پکے مسلمان ہیں لیکن ایک دن کی بھی نماز نہیں پڑھتے پکے ہوئے اس طرح سے ہزاروں مثال ہے نا یہ سونا ہے لیکن اس کی قیمت تانبے کی بھی نہیں ہے تو سونا ہی نہیں ہوا وہ اسی طرح سے مرد مومن جب موجود ہوتا ہے تو اپنے لوازمات اور صفات اور گڈ کوالٹیز کے ساتھ وہ مسلمان ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے مرد مومن کو صرف بلیور کی حیثیت سے نہیں کہا بلکہ بلیور بھی ہو ورشپر بھی ہو ریپینٹر بھی ہو ورشپر بھی ایوری تھنگ ہو جو جتنی کوالٹی اس نے بیان کی ہے اپنے ظرف کے مطابق اس مرد مومن میں وہ صفات ہو تو اللہ تعالی فرماتا ہے کہ یہ میرا بندہ ہے مومن ہے تو کاملین بڑے کم ہوئے ہیں یہ اللہ کا فضل ہے کہ ہم جیسے ناقصوں کو بھی اللہ نوازتا ہے تو دیکھیے فرمایا کہ التائبون those who repent from the evil deeds every wrong things and come to اللہ سبحانہ وتعالی توبہ کے بارے میں بتایا تھا میں نے کہ توبہ کے بارے میں آج حدیث سن لیجئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ واللہ انی لاستغفر اللہ I swear by Allah that I ask his forgiveness میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میں خدا کی معافی سے معافی مانگتا ہوں وانی لاتوب الیہ فی الیوم اکثر من 70 مرہ and I surely repent to him in one day more than 7 times 70 times 70 مرتبہ سے زیادہ میں اللہ کی بارگاہ میں روزانہ توبہ کرتا ہوں یہ حدیث بخاری کی ہے اور مسلم شریف میں ہے کہ توبو اللہ ایوہ المومنون ایوہ المومنین توبو اللہ فانی اتوبو الیہ فی الیوم
मयत मर्रा, फरमाया के ओ बिलीवर्स रिपेंट टू योर लॉर्ड बिकॉज आई रिपेंट इन वन डे 100 टाइम 100 दफा। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। मतलब ये है कि मेरा दिल का ताल्लुक हमेशा अल्लाह के साथ होता है, गुनाह हो या ना हो, तौबा करना मर्द मोमिन की शान है, इस्तिग़फ़ार पढ़ना मर्द मोमिन की शान है। अब तौबा के दर्जात हैं, आम मोमिनीन अगर गुनाह छोड़ दें, बड़े बड़े गुनाह छोड़ दें और अल्लाह की इबादत करें तो तौबा उन्होंने किया अपने ज़र्ब के मुताबिक। कुछ लोग होते हैं ऐसे होते हो, कहते हैं कि मुझे अपने होने से भी तौबा, यानी आई रिपेंट फ्रॉम माई सेल्फ हुड, अपनी खुदी से भी मैं तौबा करता हूं, मैं नहीं, ऐ अल्लाह तू ही सब कुछ है। ये बुलंद दर्जा है तौबा का। तो ये है तौबा। तौबा के बारे में एक रवायत सुन लीजिए कि एक आदमी था बनी इसराइल में, उसने 99 मैन को किल किया था। He was a killer of 99 persons। तो बाद में उसको नदामत हुई, उसने एक पीड़ित से राहिब से पूछा कि मैंने इरादा किया है तौबा करने का, क्योंकि मैं 99 आदमी को कत्ल किया है, अब मेरी तौबा अल्लाह कबूल करेगा कि नहीं। आई एम किलर ऑफ 99 पर्सन, विल अल्लाह सुबहानु तआला एक्सेप्ट माई रिपेंटेंस? द पीड़ित से नो। तो राहिब ने कहा कि नहीं, तेरी तौबा कबूल नहीं होती। तो उसने कहा कि जब ना दरवाजा बंद ही हो चुका है तो लाइए मैं 100 पूरा करता हूं। फिर इस साहब को भी कत्ल कर दिया। फिर उसने पूछना शुरू किया कि मेरी तौबा कबूल होगी या नहीं। पूछते पूछते किसी ने बताया कि फला इलाके में जाओ, वहां एक अल्लाह वाला रहता है, उससे पूछो और उसके हाथ में तौबा करो। चला वो, चलते चलते जब मिडल में तकरीबन पहुंचा तो मौत आ गई, मौत के आसार शुरू हो गए। तो उसने सोचा कि मरने से पहले मैं उस अल्लाह के नेक बंदे के घर की तरफ थोड़ा तेज बढ़ जाऊं, तो जरा सा सीना आगे बढ़ा लिया। As soon as he died, angels of punishment and angels of mercy came. Argument started कर लिया कि वो कहते थे कि ये अजाब का फरिश्ता, अजाब के फरिश्ते कहते थे कि जहन्नम में ले जाओ, रहमत के फरिश्ते कहते थे नहीं, तौबा के लिए निकला है जन्नत में जाएगा। अल्लाह ने फरमाया कि ए जमीन जो रास्ते में है वली के, थोड़ा खिसक जा, और ए जमीन जहां से ये आया है तू थोड़ा सा दूर हो जा। फिर अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों से जमीन नापो, जमीन नापी गई तो जिस रास्ते की तरफ जा रहा था उस वली की तरफ, वो जमीन थोड़ी सी नजदीक थी उससे, एक बालिश करीब था उससे। अल्लाह ने फरमाया कि बख्श दो इसको, जन्नत में ले जाओ, ये तौबा करने के लिए निकला था। तौबा के लिए निकला था, अभी तौबा की नहीं थी, लेकिन नियत थी तौबा करने की और हद दर्जा की कोशिश थी। अल्लाह ने उसकी सच्ची नियत को देखा और 100 किलर को अल्लाह ने एक सच्ची नियत में माफ कर दिया। अल्लाह की रहमत कहे क्या कोई अंदाजा नहीं है, उसकी रहमत का समुंदर मौज मार रहा है। मुस्लिम शरीफ की एक छोटी सी हदीस का है टुकड़ा। हुजूर ने फरमाया कि जब कोई बंदा अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ाता है और गुनाहों से तौबा करता है तो अल्लाह को बेहद खुशी होती है, हद दर्जा अल्लाह खुश होता है। इस हद दर्जे खुशी को हुजूर ने एक वाक्य से समझाया है। एक अरबी ऊंट के ऊपर खाना पानी लेकर चला, धूप बहुत तेज थी, तो एक दरख्त के नीचे बैठा तो थोड़ी देर के बाद देखता क्या है कि ऊंट गायब हो गया, आंख लग गई सो गया तो ऊंट गायब हो गया, खाना खजूर पानी सब लेकर गायब हो गया। अब बेचैन हो गया कि क्या करूं मैं, न खाने को न जाने को, किस पर चढ़ूं, धूप जला रही बदन को, तो नाउमीद हो गया, कोई नहीं जो जिसे मदद ले। तो दरख्त के साये में जाकर लेट गया कि चलो अब लेटता हूं, मौत आए चाहे जो कुछ हो।
थोड़ी देर बाद देखता क्या है कि जनाब आंख खुली और ये ऊंट खड़ा है, पानी खजूर के साथ आ गया है। तो देखते ही इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ कि उसकी नकेल पकड़ ली और दुआ की, ऐ अल्लाह, देखें दुआ का लफ्ज, ऐ अल्लाह तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूं। उलट दिया उसने, अल्लाह अकबर, कहना चाहिए था कि तू मेरा रब है, मैं तेरा बंदा हूं, तूने बहुत रबूबियत की है मेरी। लेकिन खुशी के मारे उसका दिमाग अपनी जगह पे नहीं था, खुशी में उसने उलट दिया, बक दिया कुफ्र, होश में होता तो कुफ्र होता, लेकिन खुशी में उसने होश गायब कर दी है, अल्लाह रुलाई भी आती है, कैसा अल्लाह का करम हो तो बंदे की आंख खुल जाती है ना, आंख खुल गई उसकी और बोला कुफ्र, लेकिन चूंकि बेहोश था इसलिए हुजूर फरमाते हैं जितनी खुशी उसको हुई कि उल्टा बोल गया, उससे ज्यादा खुशी परवरदिगार को होती है जब बंदा उसके सामने तौबा करता है। अल्लाह हु अकबर, सच फरमाया अल्लाह ने, अब ताएबून। और हदीस सुन लीजिए, कुल्लु बनी आदम खत्ताउ खत्ताउन, इब्ने आदम की औलाद खताकार है, वह खैरुल खत्ताईन तौवाबून, और खताकारों में बेहतरीन खताकार वो हैं जो तौबा करते हैं। लेकिन एक बात और हमारे नबी ने यहां भी वाजे किया है कि ये नहीं कि गुनाह करो तौबा करो, गुनाह करो तौबा करो, गुनाह करो तौबा करो, तो ये एक ठट्ठा है, मजाक है। हुजूर ने फरमाया कि गुनाह भी करो तौबा भी करो, गुनाह करने के बाद आदमी का पक्का इरादा होता है कि आइंदा गुनाह नहीं करूंगा, लेकिन ये इख्तियार में नहीं है, आदमी बस भाग जाता है। तो इस तरह बाई मिस्टेक गलती हो जाए, है ना, अमिल असुअम बेजहालती, नदानी में गलती हो गई, फिर तौबा करो तो अल्लाह ताला माफ करता है, गफूर रहीम है। देखिए तायब हो गया ये। उसके बाद अल आबिदून, इबादत करने वाले, अब्द के माने होता है, अरबी जुबान में कहते हैं अशारुल मुअब्बद, पुख्ता रोड, पिच जिस पर बिछी हुई है उस पर चाहे मोटर चले, मोटरसाइकिल चले, कार चले, बड़े बड़े व्हीकल चले, वो रोड रौंदा हुआ है, इंसान के पैर से, गाड़ियों के टायरों से पक्का रोड जो है, रास्ता है, रौंदा जाता है, रात दिन रौंदा जाता है, उसको कहते हैं अशारुल मुअब्बद अरबी जुबान में। इसी तरह से आबिद वो होता है जो अपने आप को अल्लाह की अजमतों बरतरी के सामने रगड़ता है, अपनी खुदी को रगड़ता है, रगड़ता है, यहां तक कि खुदी मिट जाती है, तबीयत की आग बुझ जाती है। देखने में इंसान अब वो गुस्सा भी होता अल्लाह के लिए, राजी भी होता अल्लाह के लिए है, लेता भी अल्लाह के लिए, देता भी अल्लाह के लिए। खुदी को मिटा देना, तबीयत की आग को बुझा देना, यह है मकसूद। और कुरान में है कि मुखबशरिल मुखबितीन, मुखबित कहते हैं बुझाने को, आग के ऊपर पानी डालिए तो आग बुझ जाती है। इसी तरह से इबादत और तौबा और इस्तिगफार का पानी डालते डालते तबीयत में जो एक जोश है, नफसानियत है, इसको मिटा डालो। तबीयत को ना मिटाओ, तबीयत अपनी जगह पर है, लेकिन उसकी जो बुरी सफत है उसको रगड़ के, खुरच खुरच के दूर कर दो। इसका नाम है इबादत का मकसूद है ये, अत्ताइबून अलहामिदून, तारीफ करने वाले अल्लाह की। अल्लाह की तारीफ के सामने उनको किसी की तारीफ पसंद नहीं आती, अपनी तारीफ तो वो करते ही नहीं। लेकिन जिस तरह से कुरान में ये है कि इन्नल इज्जत लिल्लाह जमी, सॉरी इन्नल इज्जत लिल्लाह वल रसूलिही वलिल मोमिनीन, इज्जत अल्लाह की है, रसूलुल्लाह की है, मोमिनीन की है। तीन आदमी, तीन इज्जत, तीन दर्जे की इज्जत के, अल्लाह के लिए इज्जत है, रसूलुल्लाह के लिए है, मोमिनीन के लिए है। और दूसरी आयत में है कि अला इन्नल इज्जत लिल्लाह जमीया, सुन लो सारी इज्जतें अल्लाह ही की हैं। दोनों आयतों में तजाद नहीं है, देखने में तजाद है लेकिन तजाद नहीं है। नबी की इज्जत अल्लाह ही की इज्जत, मोमिन की इज्जत अल्लाह ही की इज्जत, अला इन्नल इज्जत लिल्लाह समिया, सारी इज्जतें अल्लाह ही की हैं। इसलिए नबी की तारीफ अल्लाह ही की तारीफ, सहाबी की तारीफ अल्लाह ही की तारीफ,
फरिश्ता की तारीफ, अल्लाह ही की तारीफ, आपकी तारीफ, अल्लाह ही की तारीफ, अल्लाह खुद बंदों की तारीफ कर रहा है, ये तारीफ भी उसी की तारीफ है। अब देखें बंदों की तारीफ कर रहा है ना, क्या तारीफ कर रहा है कि तौबा करते हैं, ये इबादत करते हैं, अल्हामिदून मेरी तारीफ करते हैं। वो कहता है कि सारी तारीफ मेरी है और वो खुद इनकी तारीफ कर रहा है, यानी ये तारीफ भी घूम फिर कर आकर मेरे ही पास पहुंचती है। मोमिन की तारीफ भी मेरी ही तारीफ है। कितनी गहराई है इस आयत में। अभी भी मैं अभी ऊपर ही बोल रहा हूं, अभी और जाना अंदर जाना चाहिए मुझे, लेकिन नहीं जाऊंगा। अस्सायहून, दोज़ हू फास्ट, जो रोजा रखते हैं, हर किस्म का रोजा आ गया, नफली हो, फर्ज हो, अदा हो, कजा हो, मन्नत का रोजा हो, जो भी हो। अर्राकेउन एंड दोज़ हू बाउ डाउन, रुकू करते हैं। रुकू करना अल्लाह के सामने अपने को आधा मिटाना है, और सजदा करो तो मुकम्मल मिटाना है। सजदा क्या है कि जैसे आप सामने हैं और मैं ऊपर से झुक के आऊं और आपके कदम पर पांव रख दूं, तो गोया मैंने अपने आप को हद दर्जा गिराया। इस तरह से बंदा झुकता है आधा। शरीयत ने कहा कि अभी कंप्लीटली तूने अपने आप को फना नहीं किया है, कदम पे गिर जा खुदा के, मिटा दो अपने आप को, तब वो कहेगा कि उठो, अब मैं तारीफ करता हूं, तू है ताइब, तू है हामिद, तू है इबादत गुजार, तू है रोजादार, तू है रुकू करने वाला, तू है सजदा करने वाला। तो ये सजदा, क्यामत के दिन भी सजदा होगा, आखिरी सजदा। आगे देखिए, थोड़ी सी और सुन लीजिए। अल आमिरून बिल मारूफ, मेरे बंदे वो होते हैं जो नेकी करते भी हैं और नेकी का हुक्म देते भी हैं। दो तरीके हैं, एक तो आम हदीस है कि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, बुखारी की हदीस है कि हर शख्स जिम्मेदार है और अपने मातहत के बारे में उसे पूछा जाएगा। हर आदमी को जहां तक वो जानता है, अच्छी बात गलत बात हो तो उसे रोके, अच्छी बात हो तो कहे। इस तरह से उलमा का दर्जा है, काजी का दर्जा है, हुकूमत का है, अलग अलग दर्जात हैं। और जो लोग नायब रसूल होते हैं, बिलखसूस पीराने तरीकत, हजूर के खुलफा हुए, हजूर के बाद अबूबकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, हैदर करार, इमाम हसन, तो ये खुलफा हुजूर के सही जानशीन थे, इसलिए उनको खुलफाए राशिदीन कहते हैं। दोज खुलफा हु वर राइटली गाइडेड, सच्चे तरीके से वो चलते थे। इस तरह से एक रूहानी सिलसिले में भी, पीरी मुरीदी में भी बड़े बड़े लोग हुए हैं, तारीख है हमारी। तो इस सिलसिले में एक बात सुन लीजिए कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फैज पाया था अपने मामू सिरसख्ती से। तो सिरसख्ती ने एक दिन कहा कि जुनैद अब तुम वाज कहो, यानी लोगों को अमर बिल मारूफ करो, नहीं अनिल मुनकर करो, बुराई से रोको, भलाई का हुक्म दो। वो कहते हैं कि मैं अपने दिल में सोचता था कि मैं नाअहल हूं, मुझे इसकी अहलियत नहीं है, हाँ नहीं किया। उसी रात को, यानी जुमरात की रात को, ख्वाब में सरवरे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। फरमाया हुजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जुनैद बगदाद में अब तुम वाज कहो। अब उठे, आंख खुली तो कहते हैं, अरे पीर ने तो यही कहा था, नहीं माना मैंने, अब पीरों के पीर, नबियों के नबी ने कह दिया, पीरों के पीर तो वही है ना। तो हजूर ने फरमा दिया कि वास कहो, तो अब तो कहना पड़ेगा। सुबह उठते ही गए श्री शक्ति रहमतुल्लाह अलैह के मामू के दरवाजे पर नाक किया। वो निकले तो देखते ही कहते हैं कि मेरा कहना तुम्हारे लिए काफी नहीं हुआ, यहां तक के ऊपर से वो डर आया, अल्लाह हो अकबर, है ना, मेरे कहने से तू राजी नहीं हुआ, यहां तक के बारगाह रिसालत से अब तुम्हें हुक्म मिल रहा है। वाज के लिए बैठे पहली दफा,
वाज फरमा रहे थे, तो एक नसरानी ईसाई गुलाम मुसलमानों के लिबास में पता नहीं चलता था, हमारे लिबास में टोपी वगैरह डाल डाल के कोई बैठे तो हमको क्या पता चलेगा कि मुसलमान है या कादियानी है। कादियानी भी तो आगे बैठते ही ऐसे, तो वो आगे बैठ गया, सुना, उसके बाद कहता है, खड़ा होके बुलंद आवाज से कहा कि या शेख इरशाद फरमाइए, हुजूर ने फरमाया है कि इत्तकु फिरासत अल्मुमिन फइन्नहु यनज़ुरु बिनूरिल्लाह, डरो मर्द मोमिन की तेज निगाह से क्योंकि वो अल्लाह के नूर से देखता है। फिया द पेनिट्रेटिंग आई साइट ऑफ द बिलीवर्स बिकॉज ही सीज बाई द लाइट ऑफ अल्लाह, हजूर की हदीस है, मोमिन की निगाह से डरो क्योंकि अल्लाह के नूर से देखता है। जब ये सवाल किया तो हज़रत जुनैद बगदादी ने सर झुका लिया, सर उठा के कहा कि बेटा के नौजवान मुसलमान हो जाओ, तेरे इस्लाम होने का वक्त आ गया है, मुसलमान होने का वक्त आ गया है। यानी आपने, आपको ये भी कश्फ हो गया कि ये मुसलमान नहीं है, गैर मुस्लिम है जो मुसलमानी लिबास में नजर आ रहा है, और दूसरी बात ये भी उनको अल्लाह ने बता दी कि ये अभी मुसलमान होगा। इस एक वाकये में दो करामतें उनकी साबित हुई, पहले दिन फर्स्ट डे वाज कहते हुए ये दो करामत उनकी साबित हुई, कहा कि तू मुसलमान हो जा, तेरे मुसलमान होने का वक्त आ चुका है। तो उस वक्त ईसाई कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ये आमिर बिल मारूफ और नाहून अनिल मुनकर में दाखिल है, ये सही आमिरीन लोग हैं। इसीलिए हुजूर गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला ने लिखा है कि अद्दावतु इलल्लाह बादल उसूल इलै, इनविटेशन टुवर्ड्स अल्लाह शुड बी आफ्टर अप्रोचिंग हिम। बड़ी बहुत बुलंद बात की है, व्हेन यू अप्रोच अल्लाह देन इनवाइट द पीपल ऑफ अल्लाह टुवर्ड्स हिम, पहले अल्लाह तक रसाई हासिल करो फिर लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाओ। ये बुलंद बुलंद बात है। ये तो अमर बिल मारूफ करना मोमिन की शान है, वन नाहून अनिल मुनकर और बुराई से रोकना, इसको भी मैं वाकये से समझाऊंगा। खलीफा अब्बासी में एक खलीफा हुआ है मुतवक्किल अल्लाह, उसका टाइटल था। तो ये खारजी हो गया था, खारजी का मतलब ये है कि अहले बैत से इसको नफरत हो गई थी, और इसकी मिसाल ये है कि मुतवक्किल अल्लाह के दो बेटे थे, एक का नाम था मोतिज और एक का नाम था मुवय्यिद। दोनों को एक साहब बहुत बड़े आलिम व फाजिल थे, पढ़ाते थे, उनका नाम था याकूब इब्ने सिक्कीत, याकूब सन ऑफ सिक्कीत, ही वाज टीचर ऑफ मोतिज एंड मुवय्यिद सन्स ऑफ मुतवक्किल अल्लाह। तो एक दिन बैठे हुए थे कि दोनों बेटे उसके आ गए, तो मुतवक्किल ने कहा कि याकूब इब्ने सिक्कीत, तुम्हारी नजर में मेरे दोनों बेटे अच्छे हैं या हसन और हुसैन? देखा आपने बदतमीजी की बात, देखें आप, है ना, तुम्हारी नजर में हसन हुसैन अफजल है या ये मेरे दोनों बेटे जिनको तुम पढ़ाते हो? तो इब्ने सिक्कीत ने कहा कि हसन हुसैन का जिक्र तो इनके मुकाबले में लाना उन तौहीन है, मेरी नजर में हत अली का गुलाम जो कंबर था तुम्हारे बेटे वैसे भी नहीं है, अली के जो गुलाम थे कंबर वो भी तुम्हारे बेटों से अफजल हैं। पक्का सच्ची बात की उन्होंने, गुस्से में चूर हो गया और कहा कि बुद्धि से जुबान खींच लो इनकी। तो दो रवायत मिलती है कि उसने कहा तो उनकी जुबान खींच ली गई, और एक रवायत में सुयूती रहमतुल्लाह ने लिखा है कि चित लेटा दिया और तुर्की गुलामों से कहा कि इनके पेट पर उस वक्त तक कूदते रहो जब तक ये मर न जाए। देखिए ऐसे ऐसे लोग थे। तो ये नाहून अल मुनकर में उस आलिम का नाम आता है, कैसा ना, बहुत जबरदस्त कुर्बानी दी अपनी, हक गोई करके जान दे दी।
और इमाम मोहम्मद इब्ने हम्बल को इसी जुर्म में हकगोई में कोड़ा लगाया गया। उनका उनकी भी करामत है कि कुरान को कहो के मखलूक है, कहा कि नहीं दलील दो कुरान हदीस दलील दो कि कुरान मखलूक है, मैं नहीं कहता ये अल्लाह का कदीम कलाम है, तो उनको कोड़ा लगाया गया। कोड़ा लगा रहे थे तो उनका एजारबंद टूट गया। अब एजारबंद टूट जाए तो पैजामा तो नीचे जाएगा तो बदन खुल जाएगा। उन्होंने फौरन कोड़ा खा रहे थे और ऊपर किया, अल्लाह इज्जत बचा ले तेरे लिए मार खा रहा हूँ, क्या बात है तेरे लिए मार खा रहा हूँ, मेरा मेरा मेरी मेरा पर्दा रख ले, एजारबंद टूट गया, कोड़ा लग रहा है, एजारबंद टूट गया, अगर उसी तरह अड़ा रहा और अल्लाह ने उनकी इज्जत बचा ली। और कोड़ा खाते हुए कहते थे कि अल्लाह ताला अबुल खैसमा पे रहम करे। तो बेटे ने पूछा कि ये कौन है जिसको आप कहते थे, कहा कि जब पकड़ के मुझे ले जाते थे तो रास्ते में मिल गया अबू खैसमा जो बहुत बड़ा चोर था, और कहा कि आप जा रहे हैं हिलिएगा मत, मैं बहुत बड़ा चोर हूं, ये देखिए कितने कोड़े लगे हैं, कई दफा जेल गया हूं फिर भी चोरी पे डटा हुआ हूं, अब भी चोरी करता हूं, और आप तो हक को सदाकत के लिए जा रहे हैं, कोड़ा खा के वसूल मत बदलना, ईमान मत बदलना, डटे रहना, वो चोर को देखो कोड़ा खा के भी अब तक चोरी पे डटा हुआ हूं, तुम दीन की हिफाजत के लिए जा रहे हो। तो वो दुआ देते थे, मुझे इस बात की बहुत रुलाई आती है, दुआ देते थे, कोड़ा खा रहे हैं और दुआ देते हैं, अल्लाह उस चोर पे मदद की मदद करे, रहम करे जिसने मेरी हिम्मत बंधाई है। अल्लाहु अकबर। अन्नाहूना अनिल मुनकर, इसकी इसकी मिसाल है करबला का वाकया सामने हमारे, अन्नाहूना अनिल मुनकर, अल्लाह की के बंदों को बुराई से रोकते हैं। वल हाफिज़ूना लिहुदूदिल्लाह, आखिरी बात देखिए, आखिरी बात, एक लफ्ज में पूरी शरीयत को अल्लाह ने समेट दिया है। इसकी तफसीर देखनी हो तो इमाम राजी की तफसीर देखिए, अल हाफिज़ून लहुदूदिल्लाह, अल्लाह के लिमिट्स को जो उसने सेट किया है उसकी हिफाजत करते हैं। हिफाजत करना, इसको हदीस से समझ लीजिए, हुजूर ने फरमाया कि हाथ से गुनाह मत करो, किसी पे जुल्म ना करो, आंख से गुनाह मत करो, शर्मगाह से गुनाह मत करो, क्योंकि सब लिमिट्स सेट, दीज आर लिमिट्स सेट बाय अल्लाह सुब्हानहु व तआला। तो आंख से गुनाह मत करो, हाथ से गुनाह मत करो, शर्मगाह से गुनाह मत करो, अगर कोई अमानत दे रखे तो अमानत में खयानत मत करो, अगर वादा करो तो पूरा कर दो, बोलो तो सच बोलो, मकरो फरेब धोखाबाजी की झूठ बातें ना बोलो, इन छह बातों की तुम गारंटी दो तो जन्नत दिलवाना मेरा काम है। अल्लाह हू अकबर। इन बातों की जमानत दो कि इस पर अमल करोगे तो मैं नबीउल अंबिया होकर, इमामुल अंबिया होकर वादा करता हूं कि जन्नत तुम्हारे कदमों पे होगी। यह है हाफिजून अले हुदूदिल्लाह, ये अल्लाह की हिफाजत, हुदूद की हिफाजत करना। तफसीर में है कि एक बुजुर्ग ने अपनी बीवी से कहा कि आज के दिन बच्चे को दूध मत पिलाना। क्यों? दो साल हो गए, अल्लाह ने हुदूद मुकर्रर किया है कुरान में, कहा अगर एक घूंट ज्यादा पी ले तो क्या हुआ, कहा कि नहीं, वल हाफिज़ून अले हुदूदिल्लाह, आज पूरे दो साल हो गए और अल्लाह ने कुरान फरमाया है कि बच्चे को दो साल दूध पिलाओ, अब अगर एक दिन ज्यादा पिला लेंगे तो हद से बढ़ जाएंगे। देखा आपने, इस तरह से बड़े बड़े लोग हुए हैं, मसलन उमर बिन अब्दुल अजीज हुकूमत का काम करते थे चिराग जला करके, जब तक लोग आए चिराग जलता रहा, जब लोग गए तो बुझा दिया, कहा कि अगर मैं जलाऊंगा हुकूमत के तेल अपने काम के लिए तो हद से बढ़ जाऊंगा, हुकूमत का काम हुकूमत के तेल से जब तक लोगों की खिदमत करूं ठीक है, अब वो चले गए तो इस चिराग की रोशनी में मेरा अपना काम करना हद से बढ़ना है। ऐसे लोग हुए हैं इस्लाम में। वल हाफिज़ून अले हुदूदिल्लाह, बड़ी जबरदस्त आयत है ये,
अल हाफिजून अले हुदूदिल्लाह, हर मामले में, हर मामले में अल्लाह फरमाता है वह बशरिल मोमिनीन, ओ बिलीवर बिलवीड बिलवीड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गिव ग्लेड टाइडिंग्स टू द बिलीवर हु हैव दीज क्वालिटीज, जो ये सिफात रखते हैं उन मोमिनों को बशारत दे दो, दीन और दुनिया दो।